नाशिकचे रामगिरी यांनी आपल्या धर्माचा उपदेश सोडून इस्लाम धर्माचे अंतिम प्रेषित हजरत मोहम्मद पैगंबर स स यांच्याविषयी अपशब्द वापरून अवमान केल्याचं प्रकरण सध्या गाजत असून त्याच्याविरुद्ध महाराष्ट्र राज्यात प्रथम खबरीची प्रचंड संख्येने विविध ठाण्यात था, नोंद झाल्यानंतर सुद्धा आतापर्यंत अटक झालेली नाही त्यामुळे मुस्लिम समाजात आक्रोश प्रकट होत आहे या संदर्भात शुक्रवारी यवतमाळात कुल जमात विखा विफाक दरद्वारे महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे आणि जिल्हाधिकारी यांच्यामार्फत निवेदन देत महत रामगिरी महाराज यांना तात्काळ अटक करण्याची मागणी करण्यात आली यावेळी टाइम्स न्यूजसोबत बोलताना डॉक्टर शेख मुजीब मुफ्ती एजाज साजिद पटेल यांनी या संदर्भात आपल्या भावना व्यक्त करताना महत रामगिरी यांना तात्काळ अटक करण्याची मागणी केली कुल जमाती विभागचे अध्यक्ष डॉक्टर शेख मुजेब मुफ्ती एजाज शमशी मौलवी शारिक अली मुफ्ती सोहेल नदवी काँग्रेस प्रदेश सचिव जावेद अन्सारी ऍडव्होकेट इम्रान देशमुख यांच्या नेतृत्वात देण्यात आलेल्या या निवेदनात म्हटले आहे की देशात व महाराष्ट्रात कायदा व सर्वश्रेष्ठ मानला जातो इस्लाम धर्म व इस्लाम धर्माचे अंतिम प्रेषितांचा आदर त्यांची श्रेष्ठता जो मुसलमानांसाठी श्रद्धा व आस्थेचा केंद्रबिंदू आहे त्याच्याविषयी जगात राहणारा कोणताही मुसलमान कुठल्याही प्रकारचा अपमानजनक वक्तव्य अजिबात सहनच करू सहन करू शकत नाही त्याच्यासाठी स्वतः आपलं कुटुंब मालमत्ता तसेच आपल्या आईवडिलांची कुर्बानी देण्यास तयार राहतो असे असताना इतर इतर धर्मातील स्वयंघोषित धर्मगुरू रामगिरी याने स्वतःच्या धर्माचा अभ्यास लोकांपर्यंत पोहोचवण्याऐवजी इस्लाम धर्म व प्रेषितांबद्दल अपशब्द बोलून जातीय तेढ निर्माण केली आहे त्यामुळे रामगिरीला तात्काळ अटक करावे महाराष्ट्र शासनाने येणाऱ्या आठ दिवसाच्या आत रामगिरीला अटक केली नाही तर आठ दिवसानंतर संपूर्ण राज्यात लोकशाही मार्गाने शासनाविरोधात तीव्र आंदोलन छेडू असा इशारा या निवेदनाच्या माध्यमातून मुख्यमंत्री व सरकारला देण्यात आला आहे निवेदन देता ना, कुल जमात विभाग के पदाधिकारी व मुस्लिम नागरिक मोटा संख्या में हाजिर होते है। जो है यहाँ यौतमैल शहर का पूरा मुस्लिम समाज जो है उसका शिष्ट मंडल कुल जमाती विफाक के सा, के बैनर तले यहाँ कलेक्टर साहब से मिला है कुल जमाती विफाक में हम देखते हैं कि सारे मसलक के और सारे जमातों के सारे पॉलिटिकल पार्टीज में काम करने वाले मुसलमान भाई जो है वो कलेक्टर साहब के सामने गम और गुस्से का इजहार करने के लिए आए हैं आप जानते हैं कि पिछले पंद्रह अगस्त को रामगिरी महाराज ने जो हजूर की शान में जो गुस्ताखी किया उसका गम और गुस्सा हम सारे मुसलमानों में है और उसी का उसी को अरेस्ट करने की मांग को लेकर हम जो है यहाँ कलेक्टर साहब से मिलने के लिए आए हैं श्री महाराज है जिसने हमारे नबी जनाब मोहम्मद रसूल सल्लाम की शान में गुस्ताखी की उसके खिलाफ़ में आज हम कलेक्टर साहब के पास निवेदन लेकर आए निवेदन इस तरीके से है वैसे तो हज़ारों मुसलमान रोड पे निकलने धरने और रैली करने के लिए तैयार थे लेकिन हमने शांतता का ख्याल करते हुए हज़ारों लोगों की सिग्नेचर के कागज़ जमा करके कलेक्टर साहब के पास ये चंद लोग जो सब जमात के नुमाइंदा नुमाइंदा है जिसमें हर तहरीक हर जमात हर हर तंजीम के लोग है ये सब नाराज़ है इस महाराज की हरकत की वजह से हमारी मांग है कि हुकूमत ने इसके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई करनी चाहिए मुफ्ती साहब इसके पहले नपुर शर्मा का मामला है उसके पहले भी गुस्ता के रसूल के मामले हुए हैं और ये लगातार हो रहे हैं कही कहीं ना कहीं मुसलमानों के एक कमज़ोर नस उगड़ कर इस तरह के स्टेटमेंट देते हैं उसके बाद में हम लोग मेमोरेंडम और इसकी शक्ल में जाते हैं तो इस इस मामले में किस तरीके कानून होना चाहिए आपको क्या लगता है नहीं इसके लिए अलग से कोई ना कोई सख्त कानून बनाना चाहिए आए दिन ये बड़बोले लोग कुछ भी बोलते चले जा रहे हैं और मुसलमान संविधान का कानून का ख्याल करते हुए न धरने देते ना रोड पे देते धरने दिए रेडी रैली निकाले तो फिर क्या होता है उसमें कुछ लोग शरारत करते हैं और वो मुसलमानों पे आता वापस फिर केस मुसलमानों पे ही लगती इसलिए गवर्नमेंट से हमारी अपील है कि एक सख्त कानून बनाया जाए और फिर जो भी किसी भी धर्म के बारे में बुरा बोलने वाला हो उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए तो फिर हम धरना देंगे सारे मुसलमान मिलकर धरना देंगे इन रैली भी होंगी भूख हड़ताल भी होंगी जो कुछ कर सकेंगे हमारे नबी की शान के लिए उनके असमत के लिए हम अपनी जान तक देने के लिए तैयार है इस्लाम के इस्लाम धर्म के अनुसार ये पूरी जो यूनिवर्स है पूरी कायनात है इसका एक ही खाली का पैदा करने वाला है वो अल्लाह ताला है अल्लाह ताला ने तमाम इंसानियत के लिए सारी मानव जाति के लिए इंसानों की हिदायत के लिए अपने आखिरी प्रेषित हजरत मोहम्मद वसल्लम को जमीन पर धरती पर प्रेषित बनाकर तमाम इंसानों के लिए प्रचिध बनाया था वो प्रेषित मोहम्मद सल वसलम सारी दुनिया के लिए रहती दुनिया तक क्यामत के लिए सारे इंसानों के लिए रहबर और रहन गाइडेंस है आप पर मोहम्मद पर मुसलमान सिर्फ हिंदुस्तान का नहीं पाकिस्तान का नहीं हर दुनिया का हर कोने का मुसलमान बर्दाश्त नहीं कर सकता और है आज हम देख रहे हैं हिंदुस्तान की धरती पर यह एक लगातार सिलसिला बन गया है कि हुकूमत की शय पर हुकूमत के कारिंदों की शय पर जो समाज संटक जो है शरपसंद है जो इंसान से गिरे हुए निचले स्तर के लोग है ये परिषद पर और हमारे धर्म के धर्मस्थलों पर या धर्म की तालीमान पर आए दिन जो है पीछे तो उछार रहे हैं और ये इनकी हिम्मत इतनी बढ़ रही है इसलिए कि सिर्फ इनके पीछे हुकूमत है सत्ता है इक्तदार के लोग हैं अगर जो ये सत्ता और इश्तेदार के लोग इनसे हट जाए तो इनकी कीड़े मकौड़ों की भी हैसियत नहीं है तो इन्होंने सुन लेना चाहिए समझना चाहिए कि इनकी हरकत से न मुसलमान पीछे आ सकता है न प्रशित मोहम्मद की शान में गुस्ताकी कभी बर्दाश्त की जा सकती है न कम हो सकती है आए दिन जिस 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 ढंग से ये प्रशित की शान में उकसाही करने कोशिश करेंगे बच्चा बच्चा जो है हमारा हर एक खून खून का कतर देने के तैयार हो जाएगा और उनकी हजबत उनकी तोकीर के लिए अपने आपको हमेशा पेश करता रहेगा उनकी तालीम को मजीद बढ़ाने की कोशिश करेगा इसलिए आंखें सरकार आँखें खोन कर अपने कान खोलकर जो है तो सुन ले कि मुसलमान अपने अकीदे में कभी पीछे हटने वाला नहीं है अपनी नबी की शान उकसाही को कभी बर्दाश्त करने वाला नहीं है आप आप इस पार पर अगर से इस पर पाबंदी न लगाए इस पर कानूनी कार्रवाई नहीं करे तो देश और दुनिया जो है तो कहीं इसके दूसरे दुष्परिणाम देखने के लिए कहीं तैयार ना हो जाए तो हुकूमत से हमारी बहुत अपील है कि कानूनी तौर पर हम कानून के तहत ही अपनी मांगे मनवाने के यहाँ पर आए हैं समाज का हर तबका यहाँ पर है गैर मुस्लिम भाई भी हमारे साथ में है तो ये दूसरे समाज के भी जो भी समाज गुरु धर्म गुरु है उनके भी हम जो है तो उनका भी आदर करते हैं उनके भी विचारों को समझने की कोशिश करते हैं तो हिंदुस्तान के कानून की ये चाहिए और हुकूमतों को ये चाहिए कि वो दूसरे भी धर्मों के और खासतौर से इस्लाम पर जो आए दिन अत्याचार हो रहे हैं उस पर जो है तो अब इसके आगे इस तरह की कोई गल, गलत हरकत गंदी हरकत करने से कोशिश ना करें वरना हालात जो है तो हालात हाँ से ना निकल जाए